गाइस, माय नेम इज ताशरफ एंड वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो के अंदर हम पुटक करने वाली मशीन के बारे में बात करेंगे। आई मीन कीबोर्ड्स के बारे में। No, God, please, no, no! इससे पहले हमने अपने चैनल के ऊपर हेडसेट्स, माउस, हर चीज़ कवर की है, लेकिन आज बारी है बजट गेमिंग कीबोर्ड्स के बारे में, जिसके अंदर आज हम रिव्यू करेंगे गैमडियस हर्मीस P2A RGB ऑप्टिकल मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का। गैमडियस इज़ अ ब्रांड इस्टेब्लिश्ड इन 2012 और पाकिस्तान के अंदर ये लास्ट ईयर लॉन्च हुआ था, जब हमने इसके 60% मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का रिव्यू किया था। अगर आपने अभी तक वो रिव्यू नहीं देखा तो टॉप राइट पे लिंक आ रहा होगा, आप वहाँ क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। अब आप लोगों को तो पता ही है कि पाकिस्तान के अंदर बजट गेमिंग कीबोर्ड्स की जो मार्केट है वो बहुत अजीब है। या तो आपको कोई बहुत अच्छा कीबोर्ड मिल जाएगा या फिर आपको किसी चाइनीज़ बेकार से नॉन ब्रांडेड कीबोर्ड के साथ गुजारा करना पड़ेगा। दैट इज़ वेयर गैमडियस कम्स इन। तो इसीलिए बगैर वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट राइट इनटू द अनबॉक्सिंग ऑफ द गैमडियस हर्मीस P2A RGB ऑप्टिकल मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। बहुत बड़ा नाम है। तो ये है गैमडियस हर्मीस P2A RGB ऑप्टिकल मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। अगर बॉक्स की बात करें तो इट लुक्स एग्जैक्टली सिमिलर टू द वन जो हमने पिछले साल रिव्यू किया था। फ्रंट की राइट साइड पे आपको कुछ डिटेल्स नज़र आती हैं और इस दफ़ा ये स्टिकर नहीं है, तो टेंशन नहीं लेनी। आप में से जिसको भी ये रेफरेंस समझ में आई है, यू गाइस आर द रियल OGs। इसके अलावा कुछ डिटेल्स और लिखी हुई हैं, अंदर जो भी चीज़ इंक्लूडेड है वो लिखी हुई है और बॉक्स के लेफ़्ट साइड पर कुछ और डिटेल्स लिखी हुई हैं। इसके अलावा बॉक्स की चारों साइडों पे आपको सिर्फ गैमडियस और इस कीबोर्ड की ब्रांडिंग नज़र आएगी। और अगर बैक की बात करें, वेल बैक तो कोई भी नहीं पड़ता, तो इसको इग्नोर कर देते हैं एंड लेट्स गेट राइट इनटू अनबॉक्सिंग आवर कीबोर्ड। बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले आपको मिलेगा आपका एक की कैप पुलर। स्टैंडर्ड है, नथिंग टू स्पेशल। और इसके बाद आपको मिलता है आपका कीबोर्ड। कोई मैनुअल वगैरह साथ इंक्लूडेड नहीं है, विच इज़ काइंड ऑफ नेसेसरी, क्योंकि पता नहीं इसकी RGB किस बटन से चेंज होगी। खैर, वो हम आगे देख लेंगे। अगर हम कीबोर्ड की बात करें तो काफ़ी एक सॉलिड और प्रीमियम फील है और एक टफ मेटेलिक लुक के साथ है। एरो कीज़ के पास आपको कीबोर्ड की ब्रांडिंग नज़र आती है। इंक्लाइन और थिकनेस की बात करें तो स्टैंडर्ड है। इससे ज़्यादा इंक्लाइन तो मेरे 60% वाले कीबोर्ड्स के अंदर था। लेकिन खैर, अगर हम इसकी बैक साइड की बात करें तो आपको नॉन स्लिपिंग फीट नज़र आएंगे और उसके साथ साथ इंक्लाइन फीट भी। तो इंक्लाइन तो आप इजीली चेंज कर सकते हैं, उसका इतना इशू नहीं है। अगर हम इसके स्विचेस की बात करें तो गैमडियस का क्लेम करना है कि इसके अंदर गैमडियस सर्टिफाइड स्विचेस हैं, विच आर बेसिकली जस्ट ओटेमो स्विचेस विच हैव अ लाइफ साइकिल ऑफ 50 मिलियन क्लिक्स एंड अ ट्रैवल डिस्टेंस ऑफ 2 मिलीमीटर्स, विच इज़ क्वाइट गुड। अब वैसे तो इसके अंदर की कैप्स मैंशन नहीं हैं, बट दीज लुक लाइक द डबल शॉट ABS की कैप्स जो कि इनके पुराने कीबोर्ड में भी थी। अगर RGB की बात करें तो इट्स गुड। दिस कीबोर्ड हैज़ 12 डिफरेंट लाइटिंग इफेक्ट्स जिनको आप फंक्शन और F9 को प्रेस करके चेंज कर सकते हैं। सैडली उस पार्ट को मैं इंक्लूड नहीं कर पाया, तो वो आप लोग खुद ट्राई कर लीजिएगा। ओवरऑल द लुक्स एंड द बिल्ड क्वालिटी ऑफ द कीबोर्ड आर क्वाइट गुड, सो लेट्स डू अ साउंड टेस्ट। तो ये था हमारा गैमडियस हर्मीस P2A RGB ऑप्टिकल मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। अगर अब हम इस कीबोर्ड की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस अराउंड 7,400 रुपीज़ है, जिस बजट के अंदर मेरा नहीं ख्याल आपको ज़्यादा कोई ऑप्शंस मिलते हैं। तो दिस इज़ अ रियली गुड चॉइस एंड द बेस्ट थिंग अबाउट दिस कीबोर्ड इज़ दैट इट कम्स विद 10 months वारंटी। तो चाइनीज़ अनब्रांडेड कीबोर्ड लेने से तो 1000 दर्जे बेहतर है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। तो अब सवाल ये आता है कि परचेज़ कहाँ से करें। तो अगर आप गैमडियस का कोई भी प्रोडक्ट, केसिंग, माउस, कीबोर्ड, हेडसेट कुछ भी लेने में इंटरेस्टेड हो तो टेक्सॉनवेयर आर द ऑफिशियल डिस्ट्रीब्यूटर्स ऑफ गैमडियस इन पाकिस्तान। उनकी वेबसाइट और फेसबुक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ से उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और ये सारी चीज़ें परचेज कर सकते हैं। सो विद दैट बीइंग सेड, आई रियली होप यू गाइस एंजॉयड दिस वीडियो। अच्छी लगी हो तो ड्रॉप अ लाइक, अच्छी ना लगी हो तो एज यूजुअल मोबाइल को करके डिसलाइक कर देना। एंड आई सी यू गाइस विद अ ब्रांड न्यू वीडियो इन जस्ट अ फ्यू डेज। टिल देन, टेक केयर, हैव फन, स्टे सेफ, पीस आउट।